हाय फ्रेंड्स। तो आज हम बना रहे हैं खांसी जुकाम के लिए घरेलू नुस्खा। तो हमने भी इस्तेमाल करा है, आप भी इस्तेमाल करें इसे। खांसी जुकाम को और आजमाएं, पता चलेगा आपको कि कितना लाभ होता है इससे। बहुत अच्छी चीज़ है, हम खाते हैं। हम जब भी हमें सर्दी लगती है, खांसी जुकाम होता है तो हम उसे खाते हैं। तो हमारी खांसी, हम डॉक्टर के पास में जाते हैं, खांसी जुकाम हमारे इसी से ठीक कर लेते हैं हम। गाइस हम आपसे एक भी बात कहना चाहते हैं कि हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करें। हमें कोई क्वेश्चन हो हमें कमेंट में पूछ सकते हैं गाइस। तो चलिए हमने क्या क्या सामान लिए हैं देख लेते हैं। ये देखिए गाइस, हमने इसमें हल्दी ली है, ये काली मिर्ची है, ये लौंग है, देखिए लौंगे हैं। इसमें दालचीनी ली है थोड़ी हमने, ये सब्जी वाला जायफल है, ये देखिए, ये थोड़ा अदरक लिया है हमने। अब हम इन सारी चीज़ों को हम भून लेते हैं, सारी चीज़ों को भून लेंगे हम, सारी चीज़ों को भून के बताएंगे आपको। तो गैस हमने गैस जला दी है। सबसे पहले हम ये काली मिर्ची और लौंग भून लेते हैं तवे पे डाल के। ये काली मिर्ची है हमारी, देखिए गाइस, काली मिर्ची है ये देखिए हमारी। तो हम इन्हें सभी काली मिर्ची और लौंग एक जगह भून लेते हैं हम इन्हें। तो ये देखिए गाइस, हम ये सारी चीज़ें भून रहे हैं तवे पे। देखिए सारी चीज़ें हम अच्छे से भून लेंगे खूब बढ़िया करके। और इधर हमारा ये अदरक भून रहा है, देखिए गाइस, हम इधर अदरक भून रहे हैं। अदरक को भी हम इसमें डालेंगे। देखिए गाइस, हम इन्हें काली मिर्चों को, लौंग, काली मिर्ची और दालचीनी एक जगह भून रहे हैं हम। बढ़िया करके भूनेंगे हम इसे। ये अदरक हम पलट मार देते हैं, इसकी अच्छे से भून जाएगा तो इसका अच्छा अदरक को निकालना हमारा। ये देखिए गाइस, दोनों को हम चलाते हुए खूब भून लेंगे। तो देखिए गाइस, हमने ये जायफल भी इसमें डाल दिया है, इसे भी थोड़ा भून लेते हैं, पीसने में आसानी हो जाएगी जायफल को भी। ये हमारी लौंगे भुन गई हैं तो हम इन्हें निकाल लेते हैं। लौंगे, काली मिर्ची, जायफल और थोड़ा सा भुनने देते हैं हम। तो गाइस ये हमारा जायफल है, ये थोड़ा भुन चुका है, अभी थोड़ा है। तो हम इसे दूसरी साइड रख देते हैं भुनने के लिए गैस पे। इतने इधर भून देंगे हम इसे। हम तवे पे हल्दी गिर देंगे, इसमें हल्दी भून लेते हैं हम। देखिए गाइस, अच्छे से हल्दी को खूब भूनना है। तवा हमारा तेज हो गया है, हमने लौंगे भूनी थी तो इसलिए तेज हो गया है तवा हमारा। गैस को बंद कर देते हैं हम। तो गाइस देखिए हमारी हल्दी भुन गई है, हम जल्दी जल्दी से उतार लेते हैं। तो देखिए गाइस, ये हमने जायफल, लौंग, काली मिर्ची, दालचीनी सारी चीज़ों को भून लिया है। अब हम इसमें डाल के इन्हें सारी चीज़ों को पीस लेंगे। वैसे मिक्सर जार में भी पीस सकते हैं, तो मैं इसमें कूट रही हूँ। ये देखिए, ये सारी चीज़ों को मैं इसमें पीस लूँगी। जायफल हमें आधा लेना है, क्योंकि हम थोड़ी बना रहे हैं तो इसलिए हमें आधा ही लेना है, ज़्यादा नहीं डालना है जायफल। तो मैं इसमें फोड़ के निकाल दूँगी आधा। पीस के बताते हैं हम आपको। तो देखिए गाइस, हमारी ये सारी चीज़ें पीस गई हैं। ये देखिए हमने पीस ली है इन्हें खूब बारीक करके ही पीसना है, नहीं तो मुँह मांगी। क्या मिक्सी में पीस सकते हैं आप, ज़्यादा बनाए तो मिक्सी में पीस सकते हैं इसे पाउडर को। मैंने थोड़ा बनाया है तो इसलिए मैंने इसी में कूट लिया है। अब हम ये अदरक छील लेते हैं, इसे भी इसमें डालना है हमें, छील के घिस लेना, कद्दूकस करना है हमें इसे। तो देखिए गाइस, ये हमने छील लिया है। अब हम इसे घिस लेंगे कद्दूकस से।
देखिए इसे घिस लेते हैं अच्छे से। फिर हमें इसका पानी निकालना है अदरक का। तो देखिए गाइस, हमने अदरक घिस लिया है। अभी हम अदरक इसमें छन्नी में डाल के इसका पानी निकाल लेंगे अदरक का। इसे दबा के निकाल लेंगे हम इसका पानी। ये देखिए गाइस, निकल गया है। इस तरह से हम निकालेंगे, जल्दी से निकल जाएगा। ये देखिए अच्छे से निचोड़ लेंगे हम इसमें सारा अदरक का पानी। ये बहुत काम की चीज़ है गाइस, आप इसको ज़रूर इस्तेमाल करें। डॉक्टरों के चक्कर ना लगाएं। देखिए कि कोई तो भोपारा लगाते हैं, डॉक्टर इंजेक्शन लगा देते हैं। कभी तो दवाई तेज दे देते, ज़्यादा गर्मी हो जाती है। कभी सही देते, काम कर जाती है दवाई, कभी हमें नुकसान दे जाती है। तो इसलिए इसको इस्तेमाल करेंगे तो अच्छा लाभ होगा। घरेलू उपाय है, ज़्यादा पैसों की दवाई नहीं है। आपके घर में ही, रसोई में ही मिलेगी ये सारी चीज़ें। जब घर में ही हमारे मसालों में हमारी बीमारी का इलाज है तो हम डॉक्टरों को क्यों भागें? अपने घर में ही ना करें। देखिए गाइस, 1 चम्मच के लगभग इसका अदरक का जूस निकाल लिया है हमने, पानी इसका। ये देखिए, अब हम इसे हटा देंगे। अभी हम इसमें डालेंगे शहद। देखिए हमने जो पीसा था, काली मिर्ची, लौंग, जायफल, ये हमने दालचीनी, तीनों चीज़ें पीसी थी। ये भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। देखिए गाइस, हमने ये इसमें डाल दी है। अब हम इसमें डालेंगे शहद। शहद तो बहुत बढ़िया अच्छी चीज़ है। ये हमारे पास घर का ही रखा था, बढ़िया है, पुराना शहद है हमारे पास। ये बहुत अच्छा है, मिलावट का ना ले लें। ये हमारे पास अच्छा है, घरेलू शहद है हमारा। कभी पता चले ऐसी मिलावट का ले लिया तो फायदे की जगह नुकसान हो जाए काशी के, इसलिए अच्छा ही शहद लें। अब हम इन्हें मिक्स कर लेंगे सबको एक जगह। देखिए सारा मिक्स करके आपको दिखाते हैं हम। तो देखिए गाइस, हमने मिक्स कर लिया। थोड़ा हमें शहद कम लग रहा है तो हम और डाल रहे हैं इसमें शहद। बस अब हमें इतना ही शहद लेना है। तो हम इन्हें मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए गाइस, कितना बढ़िया है। देखिए ऐसा ही हमें चाहिए। ये देखिए, ऐसा लग रहा है जैसे च्यवनप्राश बना दिया है हमने। ये देखिए, लगता भी बहुत बढ़िया है, इतना बुरा ना लगता। लेकिन दवाइयाँ हम इतनी खा लेते हैं, इतनी नुकसान देती है हमें अंग्रेजी दवाई, तो हम घरेलू उपाय ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। हमें इसी से हम ठीक हो जाते हैं, ज़्यादा डॉक्टरों के चक्कर नहीं लगाते हैं हम। ऐसे ऐसे टिप हमें इस्तेमाल करते रहते हैं। साल पुरानी खांसी थी, मैंने इसी से ठीक की है। आप भी कर सकते हैं अपनी खांसी को ठीक। इसे ज़रूर इस्तेमाल करें। ये देखिए गाइस, बढ़िया है, अच्छी चीज़ है, नुकसान देने वाली चीज़ नहीं है। ये बहुत बढ़िया चीज़ है। देखिए कोई नुकसान नहीं देता है। आप इसे 1 ही चम्मच लें सुबह में और 1 चम्मच शाम में, 2 ही टाइम लें, ज़्यादा ना लें। तो 2 ही टाइम लें। बच्चों को अगर आप दे रहे हैं तो आधी चम्मच दे सकते हैं। बड़े खा रहे हैं तो 1 चम्मच, पूरी भर के नहीं लेनी है। ऐसे थोड़ा ऐसे इस तरह से लेनी है 1 चम्मच, इससे ज़्यादा ना लें। शाम को ले लें इतनी, सुबह में ले लें इतनी। तो गाइस, आपकी खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। ना शीशी लानी पड़ेगी, ना ही भोपारा लगवाना पड़ेगा, ना ही इंजेक्शन लगवाना पड़ेगा। आपको बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। ये मैंने आजमाया हुआ नुस्खा है, आप भी इसे आजमाएं। और आपको बहुत बहुत धन्यवाद हमारी वीडियो देखने के लिए। तो नमस्कार गाइस, बाय बाय।